और इसके टर्मिनल को सीधा करके हम इस स्लॉट के अंदर लगा देंगे। स्लॉट में लगाने के बाद हम पीछे साइड से इसका जो कॉइल का टर्मिनल है, टर्मिनल को हम टाइट कर देंगे। टाइट करने के बाद हम इसको आमीटर में चेक करेंगे कि यहाँ पे करंट शो हो रहा है कि नहीं, जो 40 एम्पीयर का जो इक्वल आ रहा था वो प्रॉपर आ रहा है कि नहीं आ रहा है। तो यहाँ फिलहाल हम पूरा ये सब फिटिंग कर लेते हैं। फिटिंग करने के बाद अब हम जाके यहाँ पे आमीटर में चेक करेंगे कि यहाँ पे करंट शो हो रहा है कि नहीं हो रहा है। तो जैसा कि आप देख सकते हैं कि यहाँ पे जो आमीटर है, पैनल में आमीटर जो लगा हुआ है यहाँ पे रीडिंग शो कर रहा है, ठीक है, तो यहाँ पे शो कर रहा है। तो दोस्तों अगर ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जल्दी से कर दो।